ये देखिए ड्रोन का मोटर इसका दिखाता है आपको। देखिए बैटरी प्लस और माइनस, माइनस है, बैटरी का प्लस है, 4 वोल्ट का बैटरी मोटर का कनेक्शन है, प्लस माइनस मोटर का कनेक्शन है, एलईडी कनेक्शन है सिग्नल का, ये भी एलईडी कनेक्शन है सिग्नल का। इसमें मोटर है प्लस माइनस एलईडी का सिग्नल का, ठीक है। ये ड्रोन मोटर का पीसीबी बोर्ड है, देखिए।